नमस्कार दोस्तों, मैं आपके लिए लेकर आया हूँ आज एक बहुत ही बढ़िया दवा खांसी की। किसी भी मेडिकल स्टोर से आप ले सकते हैं। आपको तुरंत खांसी में राहत मिलेगी। हर मेडिकल पर उपलब्ध है। उसका आप देख सकते हैं, एक खांसी की चुप सिरप है। इसे सुबह शाम 5-5 ml, बच्चों को और बड़े को 10-10 ml इस शीशी को आप लेते रहें सुबह और शाम गुनगुने पानी के साथ। आपकी खांसी हमेशा के लिए अलविदा हो जाएगी। मेरे वीडियो को लाइक व शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें, जिससे मैं आपके लिए ऐसी ही अच्छी वीडियो बनाकर अपलोड करता रहूं। नमस्कार।